कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, ये जो हमारी पट्टी है, तो दोस्तों इसका गला ख़राब है और इसको बुखार भी है और इसका ये पोटा भी बंद है। तो दोस्तों, आज मैं इस पट्टी का ट्रीटमेंट करूँगा और मैं आप दोस्तों को दिखाऊँगा कि मैं अपने बर्ड्स की ट्रीटमेंट कैसे करता हूँ। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगी बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि मैं जो भी वीडियो भेजूँ आप दोस्तों तक वो आसानी पहुँच सके और वीडियो पसंद है इसको लाइक करें। तो दोस्तों, मैं आप दोस्तों को बताता हूँ कि हम अपनी ये पट्टी का ट्रीटमेंट कैसे करेंगे। तो दोस्तों, ये पहले नंबर पे हमें ये हैंड पंप की ज़रूरत पड़ेगी, जो मैंने ये खुद बनाया हुआ है। तो इस पहले हम दोस्तों इसका पोर्ट साफ़ करेंगे, उसके बाद हम इसका ट्रीटमेंट करेंगे। तो दोस्तों, अगर इसका पोर्ट ऐसे बंद रहेगा तो ये दोस्तों और भी कमज़ोर हो जाएगी। तो दोस्तों, इसने मेरे हिसाब से दाना खाया है जिसकी वजह से इसका पोर्ट बंद हो गया है। तो दोस्तों, पहले हम इसका पोर्ट साफ़ करेंगे और उसके बाद मैं आप दोस्तों को दिखाऊंगा और हम इसको इंजेक्शन भी लगाएंगे और हम वो भी मैं आप दोस्तों को दिखाऊंगा। तो दोस्तों, करते हैं शुरू वीडियो। तो दोस्तों, मैं आप दोस्तों को बता दूं कि ये जो पंप है इसका हमने करना क्या है। तो मैं आप दोस्तों को अब दिखाऊंगा कि हम इसका पोर्ट कैसे साफ़ करेंगे। तो दोस्तों, पहले आपने इसको आराम से इसको पकड़ लेना है और इसको ऐसे मुंह को ओपन करके और ये आपने इसको पाइप को अच्छे तरीके से आपने नीचे ले जाना। ये देखिए, बहुत आसानी से है दोस्तों, कोई मुश्किल काम नहीं है ये। तो आपने इसको चेक कर लेना है कि ये पोर्ट तक पहुंच गया है। हाँ, तो दोस्तों ये अभी पहुंच गया है। तो अब हम इसको, जिसके अंदर दोस्तों मैंने पानी भरा हुआ है, तो पानी के साथ इसकी पंपिंग करेंगे। तो ये सारा जो इसको मैं ऐसे प्रेस करूँगा आपके दोस्तों के सामने, तो ये सारा गंद होगा वो सारा बाहर आएगा। फिर मैं आप दोस्तों को दिखाऊंगा। ये देखो दोस्तों, पानी बिल्कुल साफ़ है। अब मैं इसका करने लगा हूँ। ये देखो दोस्तों, ये उसने क्या गंद बला खाया हुआ था वो अभी निकल रहा है इसका। तो अब थोड़ी सी इसको हम साफ़ कर लें। तो दोस्तों, पोर्ट साफ़ करने के और भी बहुत तरीके हैं। कई लोग पोर्ट को साफ़ करते हैं, मतलब कि इसके अंदर पानी डाल के इसके मुंह को ओपन करके इसको उल्टा कर देते हैं, वो भी होता है। लेकिन तो दोस्तों, जो सबसे बेस्ट तरीका है वो यही है। आप इस तरीके से अपने बर्ड का पोर्ट साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, कितना गंदा आ रहा है। ये मैंने साफ़ के साथ दोस्तों के सामने साफ़ पानी भरा हुआ था, तो देखिए दोस्तों ये कितना गंद भला निकला है। तो दोस्तों, पहले हम ये ग्लव्स डाल लें। हमने अब इसको, तो दोस्तों ग्लव्स मैंने डाल लिए है। अब मैं आप दोस्तों को बताता हूँ कि मैं ये इंजेक्शन लगाऊंगा। ये देखो दोस्तों, ठीक से आप दोस्तों को दिखा सकूँ। ये दोस्तों ओलिंक का इंजेक्शन है और जो इसका फार्मूला है वो लिंकोसीन है। तो अभी मैं इसको तोड़ के नीडल में भर लूँ। ये देखिए दोस्तों, हम इसको ओपन कर लें। 300 mg का इंजेक्शन है, तो हम इसके अंदर डाल लेंगे। तो दोस्तों, ये मैंने इंजेक्शन भर लिया है। तो दोस्तों आपने इस चीज़ का ख्याल करना है, इसकी जो राइट साइड है इसके अंदर इसका पोटा होता है, आपने इसकी लेफ़्ट साइड पे आपने इंजेक्शन लगाना है। ये देखिए दोस्तों, इसको आपने बड़े ही आराम से ऐसे कर लेना है। और दोस्तों, बिल्कुल आप घबराया ना करें,
कुछ भी नहीं होता दोस्तों। इसकी मैं इतनी सी नीडल इसके अंदर काट दूंगा और मैं फिर इंजेक्शन लगा दूंगा। तो दोस्तों इंजेक्शन मैंने इसको लगा दिया और अब मैं इसको क्या क्या दूंगा। तो दोस्तों इसको खाने के लिए मैं दूंगा, मैं इसको रोटी के बोरे भी दूंगा और मुझसे हो सकेगा तो दलिया उबाल के वो भी दे सकता हूँ और चावल भी उबाल करके दे सकता हूँ, उसका पानी निकाल के अच्छे तरीके से साफ़ करके वो भी इसको दे सकता हूँ। और ज़्यादा कुछ दे नहीं सकता, बस यही दूंगा। और इसको बुखार भी है, बुखार के लिए दोस्तों ये पैनाडोल इसको दूंगा, अभी मैं आपको इसको दूंगा। और दोस्तों इसका गला भी ख़राब है, इसलिए मैं इसको ये दोस्तों ये मलट्ठी है, ये पंसार की दुकान से बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो ये मैं सिर्फ एक इस्तेमाल करूँगा, ठीक है। और ये एक लौंग इस्तेमाल करूँगा और ये एक दालचीनी का। आप थोड़ा सा और भी ले सकते हैं क्योंकि आप इसको पानी को शाम तक इसको देंगे। तो दोस्तों हमने इसको क्या करना है, 1 कप पानी का ले लेना है, उसके अंदर हमने ये डाल के इसको अच्छे तरीके से बॉयल कर लेना है और आपने इसको दोस्तों शाम तक यही पानी इसके आगे रखना है, तो इंशाल्लाह ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ये मैंने 1 ml ले लिया है और तो दोस्तों इसको मैं 1 ml नहीं दूंगा, इसके अंदर दोस्तों मैं पानी शामिल करूंगा क्योंकि दोस्तों ये जो डोज़ होती है वो ये बहुत तेज़ होती है। इसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी डालूंगा, ये 1 ml है, इसके अंदर मैं 1 ml पानी डाल के इसको दे दूंगा। तो दोस्तों ये मैंने 20 ml की सिरिंज है और इसके अंदर मैंने 1 ml पानी डाल लिया है और 1 ml पैनाडोल सिरप, वो मैं अब इसको पिलाऊंगा आप दोस्तों के सामने। दोस्तों ये मैंने इसको पिला दिया। तो दोस्तों ये था इसका आज का ट्रीटमेंट। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप दोस्तों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।